हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे वैसोसिल कफ सिरप के बारे में। ये एक आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये अडुल्सा युक्त है, इसकी वजह से ये बच्चों को देने के लिए भी सेफ़ है और प्रेगनेंसी में भी सेफ़ है। इसका स्वाद बहुत मीठा है, इसलिए लोगों को, बच्चों को और सबको ये बहुत पसंद आता है। ये आपको ये आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। अगर नहीं मिला तो आपको आपके शहर में जो सबसे बड़ा है मेडिकल होगा, वो मेडिकल पे आपको जाना पड़ेगा और उनको इस दवाई के बारे में बताना पड़ेगा। वो आपको ये अवेलेबल करके देंगे। इसकी एमआरपी है सिर्फ 70 रुपये और अर्कशाला कंपनी का है, तो क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं जो दवाई नहीं लेना चाहते या दवाई कड़वी है इससे ना बोलते हैं, तो उनको एक बार ज़रूर दीजिए। और अगर कुछ सवाल हो तो ज़रूर पूछिएगा कमेंट में। थैंक यू। प्लीज़ सब्सक्राइब।